अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आज मैं जिस मेडिसिन के बारे में बताने जा रहा हूँ उसका नाम है ब्रोंकाल सिरप। ब्रोंकाल सिरप की कंपोजिशन में सालबुटामोल शामिल किया गया है। ब्रोंकाल सिरप की अगर यूजेस की बात की जाए तो इसका इस्तेमाल बच्चों और बड़ों में होने वाली बलगमी खांसी, सांस की तंगी, सीने की जकड़न और दमा वाली खांसी के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। ब्रोंकाल सिरप की अगर प्राइस की बात की जाए तो ये 52 रुपीज़ में पाकिस्तानी मार्केट में अवेलेबल है, और अगर इसकी पैकिंग की बात की जाए तो ये 60 ml की पैकिंग में मार्केट में दस्तयाब है। तो व्यूअर्स, ये थी मुख्तसर सी इन्फॉर्मेशन जो ब्रोंकाल सिरप के बारे में थी। अगर मेरी ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।